इस वीडियो में हम बात करेंगे न्यू प्रिपरेशन जो मार्केट में रिसेंटली नई आई है और मार्केट में ये इजीली आपको अवेलेबल मिल जाएगी। ब्यूटाड्रायल जो इसका ब्रांड नेम है और इसको मैन्युफैक्चर मेडले फार्मास्यूटिकल कंपनी करती है इंडिया में। इससे पहले जो इसका एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है इसका इस्तेमाल खाली गल्फ कंट्रीज़ और यूरोपियन कंट्रीज़ में होता था, बट रिसेंटली अब ये प्रिपरेशन इंडिया में भी अवेलेबल है। और इस प्रिपरेशन की जो कंपोजिशन है वो है ब्यूटामिरेट सिट्रेट 7.5 mg पर 5 ml। और हम बात करेंगे इसकी डोजेज की। इसकी जो डोजेज है वो है एडल्ट को आप 15 ml दिन में 3 से 4 बार दे सकते हैं और पैडियाट्रिक डोजेज जो है इसकी अबव 5 ईयर आप 5 ml ट्वाइस अ डे दे सकते हो, सुबह शाम। और इसके साथ साथ ये वेल टॉलरेटेड एंड नॉन स्टेटिव रहती है। नॉन स्टेटिव का मतलब है इसको कंज्यूम करने के बाद कोई भी सेडेशन या सर का चकराना या नींद आना वो नहीं आएगा इसको कंज्यूम करने के बाद। और ब्यूटाड्रायल जो है ये शुगर फ्री प्रिपरेशन आती है और डायबिटिक पेशेंट इसको कंज्यूम कर सकते हैं। अगर किसी को ड्राई कफ 2 से 3 हफ्ते से रेगुलर आ रहा है उसके लिए इसका बेस्ट रिजल्ट है। और ब्यूटामिरेट सिट्रेट ये न्यू प्रिपरेशन के साथ साथ इसका जो केमिकल फार्मूला है ये भी नया है और इसका रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। कफ सप्रेसेंट का इस्तेमाल ये करती है। ब्यूटामिरेट एज ए कफ सप्रेसेंट यूज़ करते हैं इसका। और बात करते हैं इसका फार्माकोलॉजिकल इफ़ेक्ट या थेराप्यूटिक विंडो और मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन, वो हम इसके लिए सेपरेट एक वीडियो बनाएंगे जिसमें हम इसकी बात करेंगे। इसका मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन क्या है, इसकी केमिकल कंपोजिशन क्या है और केमिकल कंपोजिशन के साथ साथ इसका थेराप्यूटिक विंडो क्या है और इसका एलिमिनेशन टाइम और पीक प्लाज्मा कब गेन होता है। और उसी के साथ साथ हम बात करेंगे फार्माकोकाइनेटिक इफ़ेक्ट या फार्माकोडायनेमिक इफ़ेक्ट।